गरारियां बिठा ली हैं, आपको दिखाता हूँ मजीद जो और छोटी गरारी होती हैं वो बिठा रहे हैं। ये लाक है और ये बिठा रहे हैं इसके ऊपर, और ये इसकी गरारी है ये लगा रहे हैं, और ये इसकी मजीद बड़ी वार्चल है ये फिट कर रहे हैं, और ये इसकी गरारी है दूसरे गियर की ये फिट कर रहे हैं, और गरारी लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं गरारियां किस तरह बैठी हैं।